अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौजूद नाज़रीन, PNS न्यूज़ इंडिया में आप सभी का खैर मकदम इस्तकबाल है। मैं हूं सैयद अखील हाशमी। आइए नज़र डालते हैं आज की ख़ास ख़बरों पर। तेलंगाना चीफ मिनिस्टर KCR ने आज गांधी हॉस्पिटल पहुंचकर कोविड पेशेंट्स की इयादत की, डॉक्टर से मुलाकात की और कुछ ज़रूरी हिदायतें भी दी और मरीजों से मुलाकात की, उनका हाल पूछा और हिम्मत बढ़ाई। गांधी अस्पताल का जायजा भी लिया, देखिए खास रिपोर्ट। गूगल कंपनी की जानिब से हैदराबाद शहर की एक लड़की को नौकरी करने के लिए सालाना 2 करोड़ तनख्वाह पैकेज का बेहतरीन ऑफर मिला है। पुलिस कमिश्नर अंजनी कुमार की जानिब से दीप्ति और उनके वालिद श्री वेंकन्ना को पुलिस डिपार्टमेंट की जानिब से खास मुबारकबाद पेश की गई है और इसकी कामयाबी को सराहा और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। Good. First of all, on behalf of entire Hyderabad City Police and all the family members of all police officers, I would like to extend our hearty congratulations to you, to your father, Mr. Venkanna Garu, who has been a great source of his strength as far as professionalism is concerned in Hyderabad city is there. And we take it as a matter of great happiness for all of us that one of our family member, Deepti, has brought so much of laurel, not only to the family, but entire police fraternity. So hearty congratulations to you, Deepti. Thank you so much, uncle. Thank you so much for taking the time and addressing this. I think this is very motivating and inspiring. In spite of your very hectic and busy schedule, you taking time and then congratulating students like me, it is really inspiring and motivating me to do better in career and life. So thank you so much. And I've also heard a lot about you, sir. Like, your services, they're really great. I clearly see that the Hyderabad city is much more safer for women and for everyone. They're very confident right now. So yeah, thank you so much for making Hyderabad a better place to live. Thank you. Absolutely wonderful. That's so nice of you. So thank you so much once again. Hearty congratulations to you, and I look forward to be in touch with you. Sure. Thank you so much, sir, for taking time and then congratulating and motivating students like me. I think you are truly an inspiration. Thank you so much for all the work that you do and all the services that you provide to the city. I can see Venkanna Garu also. Hearty congratulations to you also, Venkanna Garu. It has been God's blessing and your effort to raise such a good daughter who has brought laurel to the entire state of Telangana. So hearty congratulations to you also, Venkanna Garu. In spite of your busy set schedule and greeting us, and especially to my daughter, that is not only the greeting, sir, these are blessings to her to move forward to in our careers. हैदराबाद में ओला उबेर कंपनीज के 1,25,000 ड्राइवर्स हैं, जिनमें इस वक्त कई ड्राइवर्स कोरोना की वजह बीमार हैं और 9 ड्राइवर्स की मौत भी हो चुकी है।
ओला और उबेर कंपनी से ड्राइवर्स को कोई मदद भी हासिल नहीं और ना ही हुकूमत की जानिब से कोई मदद मिली। तेलंगाना टैक्सी ड्राइवर्स ज्वाइंट एक्शन कमेटी चेयरमैन शेख सलाउद्दीन ने कहा कि दूसरी रियासतों में ड्राइवर्स को 8,500 रुपये दिए जा रहे हैं। चेयरमैन शेख सलाउद्दीन ने हुकूमत तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर से अपील की कि वह टैक्सी ड्राइवर्स के इलाज के लिए और उनकी मदद के लिए आगे आए। मेरा नाम शेख सलाउद्दीन है, तेलंगाना स्टेट टैक्सी एंड ड्राइवर जॉइंट एक्शन कमेटी का चेयरमैन हूँ। हैदराबाद के अंदर आप देख सकते हैं ओला उबर के ड्राइवर 1,25,000 ड्राइवर हैं। आज बहुत सारे ड्राइवर की करीब 600 ड्राइवर को कोरोना पॉजिटिव हुआ और 9 ड्राइवर जो है मर चुके हैं। अभी तक ओला उबर कंपनी से कोई मदद नहीं मिली और हुकूमत से भी मदद नहीं मिली। जो भी ड्राइवर मर चुका है उनके लिए 25 लाख रुपए ड्राइवर को देना है, कंपनी देती है गवर्नमेंट देती है, वो डिसाइड कर लेना है। और साथ ही साथ जो ड्राइवर की कोरोना पॉजिटिव हुआ उसको 1,100 रुपये देने का है। और साथ ही साथ जो भी ड्राइवर की रोजी रोटी बंद हो रही है अभी कोरोना के वजह से, गवर्नमेंट इसके अंदर इन्वॉल्व होकर 8,500 रुपये देना है। जैसे कि बाहर हम देख सकते हैं दिल्ली पांडिचेरी दूसरे स्टेट्स के अंदर दे रहे गवर्नमेंट, वैसे ही हमारी गवर्नमेंट भी KCR साहब से हम लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हर ड्राइवर को जो है 8,500 रुपये उनके अकाउंट में गिरे जैसा देखना जरूरी है। अगर जब हम इस लॉकडाउन की बात करें तो बहुत सारे ड्राइवरों की गाड़ियाँ आज जो है फाइनेंशियल स्कीम से ही गई। आज ड्राइवर जो है बहुत बुरे हालत में आज यहाँ से परेशानी में है, तो गवर्नमेंट इसके ऊपर फ्रंट आके थोड़ा मदद करना या गवर्नमेंट करती या गवर्नमेंट उनको गाइडलाइंस देके जो है कंपनी से मदद करती वो गवर्नमेंट डिसाइड करना ज़रूरी है। क्योंकि कंपनी को नंबर ऑफ टाइम सब लोग अप्रोच हुए, गवर्नमेंट को भी अप्रोच हुए, मगर ना गवर्नमेंट सुनी हमारी बात ना जो है कंपनी सुनी। तो हमारे से गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है जल्द से जल्द इसके ऊपर एक्शन लिया जाए, ड्राइवर्स को इंसाफ किया जाए। तेलंगाना स्टेट पब्लिक कमीशन कमेटी GOMS नंबर 108 बतारीख 19/5/2021 के तहत कमेटी की तशकील अमल में आई, जिसके तहत डॉक्टर बी जनार्दन रेड्डी को चेयरमैन मुंतखब किया गया दीगर 7 मेंबरान के साथ। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अखिलियती तबके की जानिब से किसी भी अखिलियती तबके को नुमाइंदगी करने का मौका नहीं दिया गया, जबकि तेलंगाना में उर्दू को दूसरी सरकारी जबान करार दिया गया है और यहाँ के चीफ मिनिस्टर अखिलियती दोस्त होने का दावा करते हैं। आइए देखते हैं जियो कॉपी। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर शमशाबाद ट्रैफिक पुलिस ने DCM ड्राइवर के साथ जो मारपीट की गई थी और गिरफ्तार भी कर लिया गया था, रिहा कर दिया गया है। इसी के साथ PNS न्यूज इंडिया की आज की खबरें यहीं पर खत्म होती हैं। सैयद अखील हाशमी को दीजिएगा इजाजत। अपना और अपने पड़ोसियों का ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज। मैं जो है ड्राइवर हूँ DCM का। मैं गाड़ी लेके जो है आरामगढ़ से जा रहा था लोडिंग करके, 7:30 या 8 बजे की बात है, शमशाबाद पे, शमशाबाद जो है मंडी के पास, तरकारी मंडी के पास जो है ना, मेरे को जो है मैं गाड़ी से उतर पीछे से फ़ोटो खींचे ट्रैफिक वाले गार्ड, तो मैं उतर के उससे रिक्वेस्ट करा, साहब ही बोला, मैं बोला साहब आप जो है लॉकडाउन चल रहा, फ़ोटो में खींचो छोटा किरा, साहब कैंसिल करो, लेट करो, बोल तो ये नहीं करता रहे लंजागाड़ का उल्के, वो मेरे को भैरी मार के तो मैं मेरा हाथ कॉलर पकड़ लिया, मैं ऐसा हाथ मेरा गलती जो है मैं ट्रैफिक वाले पकड़ने से जो है, फिर मेरे को दो जने आके उठा के ले जाके जो है रूम में ऊपर जो है सेक्शन, नीचे लाइन के पुलिस वाले ऊपर सेक्शन 2 पे जो है ना वो ट्रैफिक वाले जो है 4 जने बम्बुओं से मारे मेरे को, लकड़ी प्लास्टिक का जो गैस पाइप आता गैस पाइप से पूरा मेरे को मार के पूरा तकलीफ में भी। और जो है कि सब ट्रैफिक वाले जो है ना वो बड़े साहब भी आके मेरे पैरों पे घुंधल के लब्बर से मारे, थलवों पे और हाथ से भी मारे। मारे बाद जो लाइन के पुलिस वालों के आने के बाद लाइन के पुलिस वाले देख के परेशान होकर जो है ना मेरे को अच्छे से उन लोग ने रख के उसको दवा लगा के कम करने की बिजाने वाले थे। असद साहब की बदौलत अल्हम्दुलिल्लाह जो अल्लाह जो है असद साहब को शायद थे, उनका फ़ोन आने से मेरे को छोड़ा गया, नहीं तो मेरे को और 8-10 दिन रखे। मेरे जो दर्द है, मेरे को जो बहुत बुरे तकलीफ़ें हैं, मेरे को मारे बहुत बुरा मारे ट्रैफिक वाले, मारे ये लाइन वाले नहीं मारे, ट्रैफिक वाले मारे। तो सर्कल साहब जो है ना लाइन के पुलिस वाले, उन्होंने जो है बाबू तू बाहर गया तो एक्शन करेंगे बोल के मेरे को थोड़े दिन रखे PS में, मेरे को रखे जाए, इलाज चल रहा था, ट्रीटमेंट कर रहे थे, ट्रीटमेंट करके छोड़ने वाले थे मेरे को जो है, और टॉर्चर भी करे मेरे को, बोले तुम लोग के अंदर गर्मी बहुत है बोल के जो है वो ट्रैफिक वाला बड़ा जो साहब है उसका 3 शर्त था,
वो मेरे को पैर से भी खुंदला और बोला तुम लोग के अंदर गर्मी बहुत है। और दो गार्ड नीचे आके मैं जब जेल में मेरे को रखे थे नाइट में चाशुम्बा या चाशुम्बे की रात में मेरे को जो है ना तुम लोग के अंदर गर्मी, तुम लोग का जो है पाकिस्तान चले आ रहे बोल के मेरे को बोला है।